हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, मैं आज ब्रिटानिया का टाइगर क्रीम का बिस्किट का रिव्यू करूंगा। ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये मेरे पास क्रीम बिस्किट है, चॉकलेट फ्लेवर का ये। और इसका जो वेट है फ्रेंड्स वो 36.2 ग्राम्स है। और इसकी एमआरपी वो 5 रुपीज़ है। और बाकी का जो डिटेल है आप इसमें देख सकते हैं। ये फ्रेंड्स ब्रिटानिया कंपनी द्वारा फ्रेंड्स ये मैन्युफैक्चर किया जाता है। और ये मैं इसके साइड का व्यू आपको दिखा रहा हूँ, आप वीडियो पॉज करके इसमें देख सकते हैं।